हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप। आज की इस वीडियो में हम आपको कक्षा 5 की इंग्लिश की कुछ क्वेश्चन याद कराने जा रहे हैं जो एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। क्वेश्चन है, व्हाट हैज गॉड गिवन द बर्ड्स टू एनेबल देम टू फ्लाई। आंसर है, गॉड हैज गिवन द फादर्स बाय विच बर्ड्स आर एबल टू फ्लाई।